Do you feel the vibes? कर चाय पी के अनबॉक्सिंग कर लो। बच्चा को तो आगे ला, वो भी देखेगा। नहीं, ब्लैक कलर वाला नहीं ना, इसी कलर का तेरा फ्रिज भी है ना, तो फ्रिज भी इसी कलर में है। सीमेंट कलर। पर ब्लैक कलर अच्छा लगता है। ये भी अच्छा है। 4 डब्बा होगा। बड़ा वाला, तो ऐसा डब्बा में तो जूस पिलाते हैं ना। पूरा अच्छे से कट करके। खोल। अरे पन्नी है, वो खुलेगा कहीं से? अरे वो कहीं से खुलता है, फाड़ के ही खुलेगा। हाँ, ऐसे खुलता है। तो क्या इसमें जूस बनता है? अच्छा, ये गया पहला वाला डब्बा। और इसमें क्या चावल वगैरह? और ये है इसका डब्बा डब्बा। इसका डब्बा इसमें जूस वाला है। मैं इसमें जूस बनाऊं? इतना ही है छोटा। और ना तो है, इसमें क्या करते हैं? क्या करते हैं? उसमें बीरी ये सब रायता बनाना। रायता बनाना। इसका है। हाँ। बड़ा वाला। इसका है। बीच वाले का। और ये रहा सबसे छोटा। ये मसाला बनाएंगे। 2 लगा हुआ है अंदर में, छोटा-छोटा। दिखा, ब्लेड दिखा। थोड़ा नीचे दिखा। हाँ, थोड़ा नीचे। हाँ। और ये है या वो अंडा के लिए दिया हुआ, उसे अंडा फेंक सकती है। अब गोल वाला क्या है? गोल वाला अंडा के लिए है, ब्लेड वाला तो ब्लेड है, स्पेयर ब्लेड दिया है। इसको लगा सकते हैं। वो एक्स्ट्रा ब्लेड मिला है। ये तो और ये मिला है। ठीक। और ये इस तरह का देख लो अच्छे से। ये 4 आइटम मिल रहा है इसके साथ। 4 आइटम। ठीक है? 4 आइटम इसके साथ। ये सही। चिड़िया को पसंद आया है ना? ताकि वो इतना स्ट्रॉन्ग होके बैठा है। तो ये था हमारा इनाल्सा का ग्राइंडर, जिसका प्रोडक्ट पे 1 साल का वारंटी है और मोटर पे 5 साल का वारंटी है। और इसका अगर हम प्राइस की बात करें तो ये मुझे रिसीव हुआ था 2700 रुपए में। इसका मोटर एल्यूमिनियम वेंडिंग का था। बाकी के डिटेल्स के लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं और बाकी का डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी।